अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड। आज मैं बनाने जा रहा हूँ पम्पकिन, जिसको बोलते हैं कश्मीरी में मशलाल, गोलाल। और मैंने हंस लिया हुआ है। ये देखिए, हंस लिया हुआ है हंस। और मैं ये अल बना रहा हूँ। रेसिपी इसकी कश्मीरी में बोलते हैं इसको शबदेग। इसका नाम है शबदेग। अब मैं अल को छीलूँगा, आपको वीडियो दिखाऊंगा। इसको देखिए, हंस है, हंस। देखो, मैंने ये छील रहा हूँ। ये पम्पकिन। देखो, पम्पकिन को मैंने छील लिए। ये देखो, साफ कर लिया है मैंने इसको। अब इसको मैं काटूंगा। देखिए फ्रेंड, मैंने क्या किया, इसको ये साइज करना है। अब इसमें फ्राई करना है तेल में। आप देखते रहिए। अब मैं इसके अंदर फ्राई कर रहा हूँ इनको। इनको फ्राई करना है, इस तरह करने। देखिए, मैंने फ्राई कर चुका हूँ। तेल मैंने रखा था। अब ये फ्राई करना, और फ्राई करना। देखिए, इस तरह, देखिए इस तरह फ्राई करना है। मैंने तड़के के लिए प्याज लिए और टमाटर लिए। अब देखिए, पहले मैंने बाजाना सौंफ डालना है, फिर लाल मिर्च कश्मीरी, और मैंने पिसा हुआ है घर में मसाला, बड़ी इलायची, छोटी इलायची, दालचीनी, सब कुछ मिक्स मसाला है। और मैंने लिया है ज़ीरा, और ली मैंने काली काली मिर्ची, जिसको पेपर बोलते हैं, और मैंने हल्दी ली। ये मसाला मैं इनमें डालने वाला हूँ। ये देखिए, मैंने फ्राई कर दिए, पूरा फ्राई हो चुका है अंश। अब मैंने ये लहसुन की कलियाँ ली है, और मैंने अदरक लिए, हरी अदरक के मैंने ये प्याज डाल दिया इसमें तड़के के लिए। अब मैं ये टमाटर डाला। देखिए, जो मैंने ये ऑनियन और अदरक डाल रहा हूँ उसके अंदर, और ये मैंने लहसुन लिए। अब इसके साथ मिक्स कर रहा हूँ। ये देखिए, ये मैंने जैसे मछली को रखते हैं, एक लेयर उसका, एक उसका, एक इसका, इसके ऊपर मसाला डालना होता है। बड़ी देग तांबे की लेनी होती है। जैसे मछली को रखते हैं, एक लेयर मैंने गोल आलू की रखी, एक हंस की रखी। देखो, तांबे की बड़ी देग में जो मैं तड़का तैयार करूँगा इसके ऊपर डालूँगा, थोड़ा सा पानी ऐड करूँगा। जो मसाले मैंने आपको दिखाए थे, ये मसाले मैं डाल रहा हूँ इसके अंदर। ये मिक्स करने। नमक के 4 चम्मच में डालूँगा। चार चम्मच मैंने नमक डाल दिए इसके अंदर, ऐड किया। देखिए, इसमें मैंने पानी ऐड कर दिया है, ऊपर से तड़का दिया। तड़के के साथ मैंने पानी मिलाया, ऊपर से डाल दिया। अब मैंने उबलने को दिया रहेगा, ये पक जाएगा। इसको कोई स्टीम वीटीम नहीं देनी है, इसी देग में पकाना है। तांबे की देग, बड़ी देग ली है। देखिए, तांबे की बड़ी देग। एक जग पानी डाला मैंने।
देखो फ्रेंड, शाप की देख कैसे हो रही है। अभी में पक रहा है, देखिए। शाप देख तैयार हो चुकी है, रेडी हो चुकी है। देखो, आपको वीडियो पसंद आए लाइक और शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिए और कमेंट करना ना भूलिए। देखिए, शाप देख तैयार हो चुकी है। इसको चावल के साथ खाइए। अल्लाह हाफ़िज़।